हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ आंवले की चटनी, जो या कसैलापन बिल्कुल भी नहीं लगेगा। आज मैं आपको एक ख़ास तरीके से बनाना बताऊंगी, जिससे कि बच्चे भी बहुत प्यार से खाएंगे। तो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है हाफ नींबू और 2 हरी मिर्च और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने लिया है अदरक। और यहाँ पे मैंने 4 आंवलों को जो है उसका बीज हटा दिया है और उसका गूदा मैंने यहाँ पे लिया है। और यहाँ पे मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ती लिया है। और अब हम इसको मोटा मोटा काट लेंगे ताकि हमें पीसने में आसानी हो। तो इस तरह से हमें जो है मोटा मोटा काट लेना है। और अदरक को भी हम काट लेंगे। आप अगर इस तरह से चटनी बनाओगे तो वो कसैलापन बिल्कुल भी नहीं लगेगा और बड़े के साथ साथ बच्चे भी खाना पसंद करेंगे। तो अब जो है धनिया को हम डाल देंगे जार में। और मिर्ची भी हम इसमें डाल देते हैं। अगर आप तीखा कम पसंद करते हो तो कम डालें। और साथ ही अदरक को भी डाल देते हैं। और आंवले को जो हमने काट कर रखा है इसे भी हम डाल देंगे। और अब हम इसमें डाल देंगे नींबू। नींबू से क्या होगा कि हमारी जो चटनी है वो थोड़ी सी खट्टी भी लगेगी और जो कसैलापन लगता है वो भी नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें नींबू डालना बहुत ज़रूरी है। इससे कसैलापन नहीं लगेगा, इससे बच्चे भी खाना पसंद करेंगे। और इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक या टेस्ट के अनुसार। थोड़ा सा पानी डाल देंगे और अब हम इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पे हमने आंवले की चटनी को बना लिया है। इसे हम कटोरी में निकाल लेते हैं। तो हमारी आंवले की चटनी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी या पराठे के साथ खा सकते हो, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर बनाएं। और मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।